हेलो गाइस, वेलकम टू द स्ट्रीम में सारी वीडियो। हम लोग एकदम खतरनाक आदमी हैं और इसी के साथ अभी हम लोग खेल रहे एरेना ट्रेनिंग हंजर में। वेयर हाउस मेरा डाउनलोड है पर कुछ इसमें ट्राई मारते हैं नए में कुछ। अरे माफी गान बोलते जाना कुछ ना कुछ तो। बम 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 चिकी चिकी बम बम। तो इसी के साथ हम लोग गन सिलेक्ट करें। अरे गांडू का बच्चा इधर भी आ जाते हैं वो दिखता है शायद से लोग। वही बंदा है, कहाँ है? अरे यार फोरेक सांप बराबर ना, अभी मजा आएगा ना। वीडियो भी देखा हुआ आप लोग। ये पट्ट से पड़ा है। अरे किल नहीं हुआ। रुकना, मारेंगे ना अपन मारेंगे। पहले अपन रेडी नहीं थे, अभी रेडी। 3 2 1 गो। नहीं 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 बेटा तुम लोग चल। ये पट्ट से पड़ा। ओ माय गॉड, आई एम हेल्थ इज अ व्हेरी खतरनाक। आता बघा कसा शॉट और लागतं सगळ्यांना साइडवर आहे. अरे चड्डी खाली होत इसका ऊपर बम डालता अपन अभी देखो तुम. मर जाएगा खत्म। अरे उधर आके रुकत ना. काय करतो रे पोरा तू? आता वरणार ना तू, जा आता. बंदा सामने तो भी आया पूरा ना। किधर गया रे भड़वा? देखो मारता है बेटा, तेरे तो नौकरी खा जाऊंगा मैं अभी, देख तू बस. अभी सीरियसली अरे सीरियसली अभी किधर गए? पट्टे से पड़ेगा। एंड रह दे अभी देख अपन डायरेक्ट रश मारेगा। क्या करेगा? ए नंदी सी चिड़ी गद्दार पीछे से मारता है, दम ने उसके छाती में मार। क्या कर रहा है? बचक मार रहा है। देखो गाइस, किल बॉडी शॉट। रुक रे 2x लगाने दे. तर बघा आता आम्ही खेळत आहे अशा प्रकारे. आणि एक वेळा आणि हे बघ खालतून गद्दार कुठे पण मारतो लंडबिंडला. चपरे आणि कोणी येत नाही. छोटू ने मार दिया। छोटू को मार दिया। मुन्ना भाई को मारे. मुन्ना भाई चल एक ते चल. किधर ग्रेनेड डाल रहा है? बॉम्ब डाल दे गाइस इसी के साथ. और गाइस बहुत लोग मार रहे थे मुझे, इसलिए मैं मर गया वरना मैं अभी तक जिंदा रहता. और अभी पट्टे से पड़ेगा सबको हेडशॉट। कौन सा है? इसको मारे क्या? चला मारते अब. आपके बदौलत आपको थोड़ा एंटरटेनमेंट होना चाहिए ना, इसलिए मारेंगे. कोई तो मार रहे रे, बहुत खतरनाक वाला भोसड़ी पे. कुछ ज़्यादा है मुंडे नहीं दिखा रहा तू. दिखा. वो देख वहाँ से ले रहा है वो बोला कोई बात नहीं गाइस. जाता अच्छा भोसड़ा लगा देता है. बच गया. अरे यार बॉडी लगा. ये देख किधर नीचे से आ रहे रे. मार. वेरी गुड. किल ले दे भाई. किल मिल गया। इसको जाके मारूंगा मैं गाइस. इसको जाके मारूंगा मैं. और तुम कहाँ ससुरा की नाती घूम रहे हो? कहीं सो गया है. अच्छा है, सोना चाहिए. सो जा. मैं नाइट शिफ्ट करके आया ना तू जैसे कि. ओ भाई किल आप. गाइस नाइट शिफ्ट करके आया और अब मैं फर्स्ट शिफ्ट करके आया, इसलिए मेरे को टेंशन नहीं है, इसलिए मैं खेलूंगा. किधर? ससुरा की नाती अरे को यार, भेज दिया. ससुरा की नाती ने बहुत. ओ माय गॉड, पीछे से मारता है. ना मर, दम है तो छाती पे मार. छाती पे कहाँ ही चुप है रांझा. देख एक बार गांजा. देखने गाइस लाइक करो, फॉलो करो. हाँ धन्यवाद. नहीं रुका अभी वीडियो. हाँ करो. ये चल रे खोपड़ी दिखा रहा है. अरे मुंडिया काट दूंगा तेरी में. खतरनाक बोले कैसे. अरे यार थोड़ा मिस हो गया. वो देख साले वो स्लीपी नहीं हुआ. यूजी लेना एक हाथ में और एक यूजी लेना. यूजी भी लेके क्या करूँ अभी देख. अरे नीचे से बच गया गाइस. हेल्थ. अरे कमीने किधर से भी घुसते हो? कुत्ते का बच्चा. कहाँ चली तुम? कानपुर से चली क्या? कानपुर किडनैप हो तुम साले. गाइस और इसी के साथ अभी हम थोड़ा अच्छे से खेलता और सबको नहीं पाट देता. कबड्डी खेलता. अरे खालती जा तो नीचे भरती है ना. आता अरे स्कोप क्यों नहीं खुला गाइस? मेरे को आ नहीं रहा खेलना. न्यू प्लेयर ना, तो भी आप लाइक करो, फॉलो करो. आज हेल्थ बढ़ाने रखा है तू. हेड बढ़ाना है, हम लोग भी तेरी हेल्थ बढ़ाएंगे. ओ माय गॉड, पीछे से मारता है कतार. अभी सामने से मारा उल्टा. देखो हम लोग के इसमें दोनों का लैंग्वेज है. जैसे मैं मारा वैसे पीछे से बोलते हैं उसको, ठीक है ना? वही सही बात है.
किधर किधर कबड्डी खेल रहे क्या हमारे साथ? हम लोग खो खो खेलते हैं। वो बेचारा डैमेज दिया इतना, तू ढाप लिया खेल। चुप ना ही चुप है। और फ्रेंड लोग किसको भी फायरिंग देता है। ये आदमी भी थोड़ा नशा करके जाते हैं। ओ वाह वाह, आजा आजा आजा, कबड्डी खेले तेरे साथ। पट्टे से हेड पड़ा इसको। क्या बोलते मेरे को पब्लिक का चरित्र को काय को नहीं गरज। तेरे काय को नहीं गरज। MC सैन के फॉलोअर्स लाइक करो फटाफट। मैं जितनी हो गई, चलो लाइक करो शेयर करो। गाइस देखो इसी के साथ हम लोग ये MVP